के वक्त काफ़ी कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है घर के अंदर, तो ये उसको भी एब्जॉर्ब कर लेता है। तीसरा कि ये बहुत ही अच्छा गुड लक चार्म है। फेंग शुई और वास्तुशास्त्र के अनुसार इसको अगर आप अपने घर के साउथ या साउथ ईस्ट कॉर्नर में रखेंगे तो ये काफ़ी अच्छा एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी लाएगा आपके घर में। और उसके अलावा साउथ और साउथ ईस्ट इसके लिए इतने अच्छे क्यों हैं, क्योंकि इसको धूप पसंद है। तो आपके घर में साउथ की दिशा में अगर धूप आती है तो आपको उसी दिशा में इसको रखना है। चौथा इसका फ़ायदा ये है कि ये हमारे घर की ह्यूमिडिटी लेवल को बढ़ाता है। हमारी जो एयर होती है घर की, जैसे कि हमारे घर के अंदर एयर कंडीशनर्स चलते हैं, हीटर्स चलते हैं, तो ड्राई एयर बहुत हो जाती है और वो हमारी स्किन में इचनेस, इरिटेशन का कई बार क्रिएट कर सकती है, एलर्जीज़ वगैरह। तो ये जो है प्लांट, ये ह्यूमिडिटी लेवल को बढ़ाता है और हमारी हवा को अच्छा बनाता है। पांचवा है कि इसकी कई सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी हैं। चाइनीज़ मेडिसिन के अनुसार तो ये भी माना गया है कि अगर आप इसकी चाय के अंदर इसका एक्सट्रैक्ट